हाय सर, आप लजीज पे आए हैं। आपने यहाँ पे फैमिली के साथ डिनर किया है, तो कैसा लगा आपको यहाँ का खाना? हमें बहुत अच्छा लगा। सर्विस, खासकर सर्विस जो इनकी है काफ़ी। थैंक यू सो मच सर। और सर लाइक आपको फूड में कोई कमी लगी हो या फिर आप कुछ कहना चाहते हो? नहीं, फूड में कमी बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम काफ़ी टाइम से खा रहे हैं। मैं काफ़ी अच्छा। टाइम बाद, क्योंकि आपका जो यूनिक टेस्ट है सिर्फ मैं उसके लिए आया। थैंक यू सो मच सर। उसके लिए मतलब कि कहीं अलवर में तो मैं जितना मैं जानता हूँ नहीं है। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू।